डैन बोल तो कौन सुने संभाल गए तो खांसी गई डैन ही गयो गराओ के डैन है राम राम ताऊ। राम राम बेटा, राम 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 राम। ठीक है बेटा। खांसी खुशी खांसी गई बेटा, जिक्र ही ना करे खांसी को तो। डॉक्टर है बढ़िया इसो डॉक्टर खटे यही को नहीं एक खुराक में चल गई गे खुराक क्या न कह तू याद ना दिलाओ बस। ओ तने कह दियो पूछ ही ना, वो तो मैं ही जानू किसी गई कुकर गई खांसी। सुना तेरो चक्कर कुकर लग गयो के लग गयो डैन दंत हो रही है के बात होगी रे। एक बछड़ी हुई रही है डैन है तो बछड़ी हो तो कोई आदमी आवारा अंडा जाई जा घर। हाँ तूड़ी खा जा छन्नी खा जा चट्टो खा जा कोई बात नहीं ले, वो तो खाई जाए करे लाइसी तो वो डैन गागे चूंग जे हैं गागे चूंग जाए। ओहो और तो ठीक रहता होगा। हाँ बेटा जमा ठीक। हाँ खांसी चल गई मैं तो निहाल हो गयो। वीडियो बड़ा तो बहुत अपना आराम करो कमरे में। हाँ बड़े तो है ही ले दियो, इतना गर्मी पड़ने लग रही है तो गर्मी और पड़े ही लग गए। ठीक है तो मैं तो चल लूँ आराम कर लियो थे अपने। हाँ ठीक है बेटा जा तू करे जा, मैं करूँ आराम इतने। छोरो कह गयो बड़त में ना लिखड़ी और खेत में एक चक्कर मारिया हो तो बटो जी छोरो यार कई दिन हो गया खेत में कौन गया। चलो ले बड़त बड़त देखी जाएगी इनके तो कर गया मारिया चक्कर। ओहो ओह खर्चा है। अरे जावा खटाओ बेटा खेत में जा गया हूँ। अरे बेटा तू कुकर पसीने में पसीन हो रही है। ओके और यूं खेत में दरड़िया सा खोदा पौधा पौधा लगावा कोई लाग रहा 2-3 छोरा तो घर पड़े रहे घर मसा पाड़ो गए अगली पाड़ा खवा दिए लाडू भी खड़े खवावे गो। अरे तो तू मत जाना मना मारू हो रही है के खेत में जाया मरना ही पड़ेगा। तो बर्त में खोदना जरूरी है कि तेरा के घरे रह जाए करे के तेरा मूंग तीड़ा है भूखा पेट में खाने खातिर करना ही पड़ा था इनकी। हाँ वो तो है ही ले करना ही पड़ा बेटा। ठीक है ले जाइए खेत का नहीं है। अच्छा ठीक है बेटा। अभी आ तो गयो अब तो आगी कहाँ से एक तो ओहो अरे छोरो बारे कुत्ता रे रोटी के रो रे छोरो हैं अच्छा तो लठी लिया खाली आपा ही कौन जान दिया चाह तो पी लेंगा। ओहो न्याली करे हरे राम हरे राम हरे राम। पड़त में टब्बर की करे जाग्या नो पड़े। अरे के करो रे छोरो राम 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 बेटा राम राम तू करानो हो आनो के खेत संभालने लागे मैं तो खेत थे के करो मैं तो पौधा पौधा लगाए करा। अच्छा बहुत बढ़िया बात है पर्यावरण अपना शुद्ध हो जाएगा वो अभी ठीक ही है। अच्छा अच्छा हाँ तो ये बड़त में क्या में लग रहे होते के करा तो बड़त में काम रह गयो करना ही पड़ा बड़त में और तो दियो एक जनो थे खोदन लाग रहे और एक जनो बुरन लाग रहे पौधा लगा हुआ कदे थे तो मैं तो जना 3 हाँ। अच्छा
वो एक हमारे बीच में पौधा लगाए करे नहीं आज हाँ। तो नहीं दे मैं यो तो खोद दे करे मैं बुरी करूं यो खोद ले मैं बुर लियूं। ओ जा थारो सत्यानाश थारो के लगाओगा फिर। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और क्या करें दोस्तों, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।